हेलो गाइस, मैं हूं नितेश और आज हम बताएंगे आपको ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। ग्रिलिंगटस सिरप के कंपोजिशंस, उसके बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट्स और उसके डोजेस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके कंपोजिशंस की बात करें तो इसमें अमोनियम क्लोराइड पर 5 ml में 60 mg क्वांटिटी इसकी होती है और क्लोरफेनामाइन मैलेट 2.5 mg होता है पर 5 ml और डेक्स्ट्रोमेथार्फन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg पर 5 ml होता है एंड गुआइफेंसिन 50 mg पर 5 ml इत्यादि सारे कंपोजिशंस इसमें होते हैं। ग्रिलिंगटस सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके। यह नाक बहने, आंखों से पानी निकलने और गले में जलन की समस्या से भी राहत देता है। ग्रिलिंगटस सिरप को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगा। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस से आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं और यह दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। इनके सबसे आम साइड इफ़ेक्ट मिचली आना, पेट खराब होना, पेट में दर्द, उल्टी, सिर दर्द और रैशेस हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह जान न लें कि इस दवा को आपको कैसे प्रभावित करेगी, तब तक ड्राइव या ऐसा कोई भी काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवश्यकता होती है। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे और अधिक चक्कर आ सकते हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड्स लेने फ़ायदेमंद हैं। अगर आप लीवर या किडनी की बीमारी से पीड़ित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। अगर आप गर्भवती या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हैं तो आप अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं।